हेलो बच्चों, मैं प्रतिमा के क्लास में आपका स्वागत है। आज के क्लास में हम लोग बीमारियों का नाम इंग्लिश वर्ड में सीखेंगे। ठीक है बच्चों? यस। सबको हम कौन सी बीमारी को इंग्लिश में क्या कहते हैं उन्हें, तो आपको हम यही सिखाएंगे आज। ओके? यस। एक एक स्पेलिंग करके। तो प्लीज़ आप सब लाइक, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ या आसपास जो भी हैं उनके पास शेयर कर दीजिए कि सबको पता रहे कि कौन सी बीमारी को इंग्लिश में क्या कहते हैं। ठीक है? यस। तो देखो तान्या, सबसे पहले यहाँ पे FEVER फीवर। फीवर मतलब बुखार होता है। FEVER फीवर। फीवर मतलब बुखार। COUGH कफ। कफ मतलब खांसी। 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 कफ। कफ मतलब खांसी। COLD कोल्ड। कोल्ड मतलब जुकाम। COLD कोल्ड। कोल्ड मतलब जुकाम। SNEEZE स्नीज। स्नीज मतलब छींक। SNEEZE स्नीज मतलब छींक। स्नीज मतलब छींक। जैसे आप लोगों को छींक आता है, सर्दी जुकाम होता है यस। तो उसी को स्नीज बोलते हैं इंग्लिश में। यस। अब देखो यहाँ पे INJURY इंजरी। इंजरी मतलब चोट। जैसे कहीं चोट लग जाता है तो उसे इंग्लिश में हम क्या बोलेंगे? इंजरी। इंजरी। INJURY इंजरी। इंजरी। इंजरी मतलब चोट। इंजरी मतलब चोट। SCRATCH स्क्रैच। स्क्रैच मतलब खरोच। SCRATCH स्क्रैच। स्क्रैच मतलब खरोच। जैसे आप लोगों के पैर में कहीं खरोच आ जाता है, छिला जाता है, उसे क्या बोलते हैं? स्क्रैच बोलते हैं इंग्लिश में। स्क्रैच। तो इसे इंग्लिश वर्ड में आपको याद करना है SCRACH स्क्रैच। स्क्रैच मतलब खरोच। अब इसके आगे हम लोग बढ़ते हैं। देखो यहाँ पे SWELLING स्वेलिंग। स्वेलिंग मतलब सूजन। जैसे कहीं पैर और फूल जाता है या फिर हाथ में सूजन आ जाता है, उसे स्वेलिंग कहते हैं। देखो बोलो यहाँ पे SWELLING स्लिंग मतलब स्वेलिंग मतलब सूजन। सुलीग मतलब सूजन। देखो यहाँ पे SPRAIN स्पेन। स्पेन मतलब मोच। SPRAIN स्पेन मतलब स्पेन स्पेन मतलब मोच। जैसे आप लोग खेलते समय कहीं गिर जाते हैं तो हाथ मुड़ जाता है या उंगली मुड़ जाते हैं तो दर्द करता है, उसे मोच बोलते हैं। ओके? यस। अब देखो यहाँ पे STRAIN स्टेन। स्टेन मतलब मोच। यहाँ पर भी स्टेन मतलब मोच हुआ और स्पेन मतलब भी मोच हुआ, तो इसे याद रखना है। ओके? STRAIN स्ट्रेन मतलब मोच। अब इसके आगे देखो DISEASE DISEASE डिजीज। डिजीज मतलब बीमारी। DISEASE डिजीज। डिजीज मतलब बीमारी। डिजीज मतलब बीमारी। जिसमें कोई बीमार हो गया है तो उसको हम क्या बोलेंगे? डिजीज। ओके? यस। तो सबको याद कर लेना है क्योंकि इसके आगे भी तो कल सीखना है। यस। ठीक है? लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर देना। मेरा चैनल कभी मत भूलना। बाय बाय दोस्तों, अब हम फिर कल मिलेंगे।